नमस्कार दोस्तों, जैसे आपको साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड करने हैं सबसे पहले आपको आ जाना है, क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है आपको। यहाँ पे आपने टाइप करना है maxkit.com। जहाँ से आप कोई भी वॉइस है वो डाउनलोड कर सकते हो, डॉग काओ। जहाँ पे आप सेलेक्ट करोगे साउंड इफ़ेक्ट और यहाँ टाइप हम कर लेंगे एनिमल्स। इसमें सभी वॉइस हैं, सभी साउंड इफ़ेक्ट हैं, आप अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हो। हम एनिमल पे सेलेक्ट करते हैं और ये सभी आ गए। आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से जहाँ से डाउनलोड करके यूज कर सकते हो। यहाँ से हम कोई भी एक डाउनलोड करके देखते हैं। आपको डाउनलोड पे ये जो आइकन है क्लिक करना है। आपका जो डाउनलोड है वो स्टार्ट होना शुरू हो जाएगा। ऐसे कुछ टाइम बाद आप ये डाउनलोड में चला जाएगा, जहाँ से आप प्ले करके देख सकते हो। थैंक्स फॉर वॉचिंग।